रब का नाम जपया करो। उस वक्त वो कह लग्या जिमीदार महाराज जी ब्रह्मानंद की हुंदा नाम रस की हुंदा? कहिंदे भाई तू नहीं समझेगा बड़ी वड्डी चीज क्योंकि यह जिस प्रकार एक साखी कहिंदे खूह दे विच एक डड्डू खूह दे विच बैठा खूह दे मौण दे उत्ते एक हंस बह गया उड़दा उड़दा आके डड्डू कहण लग्या मित्र कित्थों आया? कहिंदे मैं आया मान सरोवर तों पहाड़ां च मान सरोवर। कहिंदे अच्छा किन्नी क दूर है? कहिंदे बहुत दूर है बहुत वड्डा। कहिंदे अच्छा कहिंदे वो मान सरोवर कितना? डड्डू ने एक छाल मारी छोटी जी कहिंदे इन्ना क वड्डा हंस दा हासा निकल गया। कहिंदे भई इन्ना क नहीं उह तां काफी वड्डा। फिर एक छाल मारी कहिंदे नहीं इन्ना नहीं है बहुत वड्डा। फिर एक छाल मारी खूह दा परला पासा आ गया कहिंदे नहीं। डड्डू कहिंदा नहीं इह तों वड्डा तां फिर कुछ हो ही नहीं सकदा मैनूं तां इत्थे किन्ने साल हो गए मैं तां इह तों वड्डी चीज़ नहीं देखी। ਉਹ ਕਹੇ ਖੂਹ ਦਾ ਡੱਡੂ ਹੈ ਤੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਦੇਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਗ੍ਰਿਸਤੀ ਬੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਬ੍ਰਹਮਾਨੰਦ ਦਾ ਹਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗ੍ਰਿਸਤੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਬ੍ਰਹਮਾਨੰਦ ਐ ਹੁੰਦਾ ਹੋਣਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਲੜਕਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਗ੍ਰਿਸਤੀ ਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਬ੍ਰਹਮਾਨੰਦ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣ। ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਤੂੰ ਖੂਹ ਦਾ ਡੱਡੂ ਰਹੇਂਗਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਤੇਰੀ ਸੋਚ ਹੈ ਲੜਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਗ੍ਰਿਸਤੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਸੋਚ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਲਾਟਰੀ ਨਿਕਲਿਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਕੱਠਾ ਰੁਪਈਆ ਮਿਲ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਬ੍ਰਹਮਾਨੰਦ ਕਹੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਵੀ। ਫਿਰ ਸੋਚ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼। ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਖੂਹ ਦਾ ਡੱਡੂ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਘੁੰਮੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੋਲੂ ਦੇ ਬਲਦ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤਿੰਨ ਕੁ ਗੱਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਲੜਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਡੱਡੂ ਬਣ ਕੇ ਪੈਸੇ ਆ ਗਏ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਹੁਣ ਘਰ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰਨਾ ਸੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕਥਾ ਸਾਰੀ ਸੁਣ ਲਓ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਸਾਰੇ ਸੱਜੇ ਨੂੰ ਤੁਰੋ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਉਲਟ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਪੰਥ ਵਿੱਚ ਉੱਪਰੋਂ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀ ਕਥਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਲੱਭ ਜੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਚਰਨ ਧੋਈਏ ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਸਾਨੂੰ। ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਧੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਬਾਣੀ ਆਈ ਕਿੱਥੋਂ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ। ਓਦਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਧੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਸੱਚਖੰਡ ਚੋਂ ਆਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ ਪੂਰੇ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਪਹਿਲਾਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੋ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਉਹ ਧਰਮ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਉਹ ਪਾਰ ਕਰਦੇ ਸਾਹ ਕਰਦੇ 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 ਲਾਸਟ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੇ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥਾ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਕੋਈ ਕਥਨ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਉਸ ਅਵਸਥਾ ਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਹੀ ਅੰਤ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਪਰ ਇਹਦਾ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤਾਂ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਣੀ ਦਾ ਕੋਈ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਟਿਕਾਣਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਿਰਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਤਾਕਤ ਕਿੰਨੀ ਅਸੀਂ ਥੱਲੇ ਥੱਲੇ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਹੋਰ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਟੁੱਭਾ ਲਾਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਐਸੇ ਹਨ ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ। ਅਵਤਾਰ ਧਾਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਰਾਮਪੁਰ ਖੇੜਾ ਸਥਾਨ ਪੈਂਦਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਹਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਸੱਚਖੰਡ ਵਾਸੀ 1984 ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ ਸਨ 4 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਮਾਗਮ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨ ਗਏ ਦੁਪਹਿਰੇ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਦਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੰਕੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹੁੰਦੇ
मैं भी कोल खड़ा सेवा कर रहा चरण चापी कर दिया बेनती की कला देख के मैं क्या महाराज ये जेड़ा आप जी कहने कि गुरु नानक देव जी निरंकार है दसे सूप निरंकार है फिर ये नाले कहते इन्होंने माता जी ने पिता जी ने मैं समझ नहीं आई मैं जन्म लिया जा हिसाब किताब उदो असी बच्चे उदो मेरी उम्र 20 साल की देखो उन्होंने कितना गल महसूस हुई किताब लंबे पे बैठ गया मैं डर गया मैं गलती हो बाणी तेन पता नहीं सो मुख चलो जे तू कह है ठाकुर चुन मैं महाराज फिर कुंडी तो कटो कि दसा स्वरूपा के माता पिता भी ने आए भी ने पर सू समझ लगी कहने ठाकुर सिंह कहने तेन मैं समझा दिया परमेश्वर कितना बेअंत है जी बहुत कहने उसकी माया कितनी बेअंत वो भी बहुत कहते जो माता के उदर शरीर की पालना हो रही होंगी है वह निकी जी जोत रख के शरीर की सिर्फ पालना हो जाती शरीर तैयार हो जाता है जो उस शरीर ने जो जन्म ले लिया दौलत दाई ने इशनान करवा के माता जी के नाल जो स्वरूप लटा दिता उस वक्त तो निरंकार का प्रकाश उस स्वरूप प्रवेश हो इस करके एक जन्म नहीं होता यह सिर्फ एक शरीर की वरतों करते इस तरह गुरु अंगद देव जी आए गुरु अमरदास जी आए बाबा जी कह लगे मैं कह रहे जे जन्म लिया से फिर संस्कार होया उन्हों का मैं नहीं जी कहने उदो कि चले गए कह रहे पंजा तत्तों तो रहत है परमात्मा जब दसवें पातशाह के चरणों के अखीर से भाई संतोख सिंह जी हजूर साहब के पहले जथेदार साहब कह लो हैड पुजारी भी कहें हैड ग्रंथी अगर दसवें पातशाह ने सेवा लाई इतने सेवा करनी बादशाह जो दसवें पातशाह कह लगे असं अंगीठा साहब वाल चले भाई संतोख सिंह एकदम इन्ना विराग आ गया वो चरणों से डिग गया डिग के तैयार फड़ लगे चरणा पर अजीब गल है महाराज ने कह लगा महाराज ये चरणों के बच्चों ही हाथ निकल जाता टच नहीं हो गया मेरा हाथ नाल नहीं लग रहा मेरा मत्था भी धरती से वज्या उस वक्त बड़ा ही मुस्कुरा के पातशाह कह लगे भाई संतोख सिंह वास्तव के मेरा कोई स्वरूप नहीं है मैं दस रूप थोड़े भले सृष्टि धारे ने 239 वरे मैं जो कुछ कर्म करके दिखा के फिर लिख दिता उस स्वरूप न ही मैं गुरता गति सौंपी है ये मेरा स्वरूप है मेरी आत्मा है मेरा कोई आकार नहीं है वास्तव के पंजवें पातशाह का वचन सुनाया सरगुण निर्गुण निरंकार सुन समाधि आप आपन किया नानका आपे ही फिर जाप बाणी की कहती निर्गुण आप सरगुण ही ओही कला धार जिन सगली मोही वह वाहेगुरु निर्गुण भी है तो उनको रोक सकता जो सरगुण धारना रो महाराज तो हूँ भी जिन्हों के अंदर अथाह श्रद्धा हूँ भी मिल जाते कई सिंह जिन्हों विश्वास नहीं उन्होंने तो मैं कोई इलाज नहीं कर सकता पर सतगुरु तो हूँ भी ने सतगुर मेरा सदा सदा ना आवे ना जाए ओ अविनाशी पुरख है सब मह रहा समाए आ जिहड़ी अपने अंदर सारे च आत्मा बैठी है ये तुसी की सोच ये सतगुरु आप ही तो है ये निरंकार जी आप तो बैठे अपने अंदर ताइयों सतगुरु कहने शब्द के राही आत्मा प्रात्मा एको कर अंतर की दुविधा अंतर मर कई लोग कहने इन्नी बार वाहेगुरु वाहेगुरु कहना इन्ना पाठ क्यों करना है इन्ना पाठ इस करके करना कि मैं अपनी विछड़ी हुई आत्मा ओदे नाल जिउंदे जीव बनाउणा है अपन हथी अपना आपे ही कार सवारी है उदो जो किसी दे चढ़ाई करता है उदो ग्रंथी सिंह अरदास करते आपां भी करते हैं महाराज विछड़ी हुई रूह नूं अपने चरणां च थां देना हुण नहीं चंगे
महाराज कहते मैं तेन मनुखा देवी इसे करके दिती जी ज्योदे जी ये काम होंगे जेड़ा काम ज्योदे जी होंगे तू मरण तो बाद कि कर सकता तेन मैं संगत दिती तेन मैं बाणी दिती तेन शब्द दिता तेन ज्योदे जी कहा गुरु ग्रंथ साहब से लड़ लग जा अमृत छक ला गुरु वाला बन जा आप समझे नहीं इस गल साखी चल रही अपनी गुरु नानक साहब पिछों याद आ गया अच नौजवानों ने यह भी मैंने पूछा कहने इतने बड़ा वहम भर गया कि सामू नौजवानों कि जो इंसान शरीर छड़ता फिर की बन मैं चलो कहने कोई दसदा नहीं मैं जो मर्जी पूछ लो गुरबाणी साहब को लिखा सारा कुछ लिखा हुआ बाणी के अंदर कई जन्म भय कीट पतंगा कई जन्म गजमीन कुरंगा कई जन्म पंखी सर्प होयो कई जन्म है वर ब्रिक जोयो महाराज कहने ने मिल जगदीश मिल की बरिया चिरंकाल दे सजरिया शरीर छड़ना दो कहने मर गया कुछ नहीं वो खास गल नहीं बॉडी है मेरे को मोबाइल सी मोबाइल के उत्ते वो खोल जा चढ़िया होंगे मैं पिछों मोबाइल कढ़ लिया मका की है आ बॉडी एक उसाड़ मोबाइल आ एक बॉडी मिली कार है कार को छड़ के अंदर आ गए और एक खड़ी उत्त इसे तरह ये चीज मरण तो बाद नहीं वाहिगुरु का सिमरन करो अभ्यास करो मूल मंत्र का बाणी पढ़ो ज्योदे जी शरीर छड़ के सामने खड़े हो जाएगा तो आपकी बॉडी को आप देखिएगा भी आप बाणी कितनी पावर है तो जो गुरमुखा ने दुनिया को जाना होंगे उन्होंने हुक्म होंगे 4:37:53 से सत बचन जी इशनान पानी कीता क्योंकि पहले ही वो चीज की प्रैक्टिस कर चुके होंगे ने सुभाव के चले जाते हैं कहने महापुरख है बैठे इतने हो गए चले गए तदनिया भी बंदा 6-6 महीने मंजे से लड़का जिंद माणी कटिया हड्डा कुंकड़काए अपना हथी अपना आपे ही काश ला जलो आत्मा निकल के किसी की शरीर तो वक्री हो इस तरह ही खड़ते हैं आप जो आप खड़ते हैं जे तो अमर छक जे तो कोई गुरु पीर है सिर पर फिर तो उन्होंने जिम्मेवारी संभाल लेंगे जे नगुरा ही चढ़ाई कर गया फिर सामने वाला नहीं गाह कोई हूँ जिमें कोई एयरपोर्ट के थले उत्ते ना उतर जाए जे रिश्तेदार हो लैन जाते तो जे इतने किसी का हो गई ना बिटर बिटर खड़ा देखता एयरपोर्ट से कितने जाना यही हालात शरीर छड़ के होंगे ने जदों तक थोड़े को शरीर है तुम राजे हो उदों तक जो शरीर छड़ता तुरे जाने जंगल च कार जाने कार खराब हो जाए रात लाइटा हो जाए बंद तो तुम बाहर निकल के खड़ जाओ मोबाइल भी ना हो गए कोल तो जी फिर वो हालत हो वो तुम्हें ही पता जंगल के कितने गड्डी खराब हो जाए गड्डी जदों तक चलती है उदों तक ही ठीक है जो बंद हो जाती बहुत खराब कर इसे तरह जो तक थोड़े को शरीर है वह गुरमुखो तुम चौल कर सकते हो और तुम बाणी पढ़ सकते हो तुम अमर छक सकते हो दात्रे कृपान पा सकते हो हूँ थोड़े हाथ च है सब कुछ हूँ तुम करते नहीं जो शरीर छड़ दिता उदों थोड़े हाथ से कुछ नहीं रहना हाथ बढ़े गए बस शरीर के होंगे ही सारा इस देही को सिमरै देव सो देही भज हर की सेव शरीर के होंदिया जो कुछ करना वो कर लो हमी पाठ हो सकता माला फिर सकती है सेवा हो सकती है बाद विच आपां बेशक इत्थे आके खड़ी रहे आत्मा किसी की वो किसी का जोड़ा नहीं टच कर सकती भी हम मैं जोड़े झाड़ लाँ भांडे मारना कुछ नहीं होंदा बाद दे विच इस करके वो जी आप तरक्या कीतियां ने जी सदके करो पर गुरबाणी की तरक्की असल यात्रा अंदर की करनी तुसी बाहर की यात्रा करी जाते निक्सन अमरीका का राष्ट्रपति उसकी निजी डायरी जो चढ़ाई की उन्हें वो निजी डायरी देखी को बड़ा सोहना पॉइंट लिखा मैं साइंसदानों अपील करांगा वो दुनिया दिया बड़िया बड़िया खोजा करते हैं वो मेरी एक गल जरूर मान लैन
कि वह मन की खोज कर मन की बाणी कहने इस मन तो कोई खोजो भाई मन की खोज भी तो करो ना मन की है मन का टिकना ही परमात्मा है मन का हिल जाना ही माया है महाराज के प्यारे ने जिवें पंडित गुलाब सिंह जी सिखा जी हुए ने वैसे विद्वान करके पंडित अखर लग जाता कई उन्होंने एक बड़ा सोहना दोहरा लिखे कहने भूल गए हो अज्ञान ते अपनो आत्म रूप कहते अज्ञान करके अपना रूप भुल गया इनू कहते अज्ञानी ताही को फिर जान गो ज्ञान कहत कब भूप कहते आत्मा नू जान लेना ही ज्ञान है आत्मा नू भुल जाना ही अज्ञान है बस ज्ञान ते अज्ञान दो ही चीजा इस करके महाराज ने अपन नू जिहड़ी बख्शिश की है गुरबाणी जी महाराज सच्चे पातशाह सचखंड दे विच निरंकार जी दे सामने सरूप निरंकार जी जिन्हें मर्जी अज आप कही भी निरंकार जी ने भी सरूप धारण किया गुरु नानक साहब आ जिहड़ा आपां सारे बैठे ये कौन आ दरख्त कौन ने पशु पंछी कौन है आ तारे चंद्रमा समान कौन है ये सारा कुछ तो निरंकार आदि है ये सारे रूप उसे ने धारण किए हुए ने उसे दे रूप ने सारे आत्मा एका पुरख सबाई नार गुरु नानक देव महाराज सच्चे पातशाह ना मिले रौला पै गया रौला पै गया नवाब कोल गल चली गई दौलत खान कोले दुनिया च गल फैल गई नवाब ने बंदे भेजे वो गुरु नानक साहब नूं लभण तुर पे कोई जाल पाउंदा कोई कहिंदा मच्छ खा गया कोई कहिंदा किते चले गए विश्वास नहीं आया दुनिया नूं कोई कहिंदा पाणी ने डोब दित्ते विश्वास नहीं तुसी साखियां सारियां सुनिया नहीं कोशिश मेरी है कि मैं सारी कथा रिकॉर्ड कर दिया पर महाराज जी जदों हुक्म होवेगा जब नौवें पातशाह बाबा बकाला साहब छड़ के श्री आनंदपुर साहब वाल तुरे सी सारा समान जिहड़ा मक्खण शाह ने लुट लिया सी वापस साखी लंबी है क्योंकि पहला गुरु घर नूं लुट के लै गया फिर सिंह गए मक्खण शाह ने दोनों ने लुट लिया महाराज कहने घटिया पदार्थ गजा सारे मोड़िया सरूप महाराज का रख लिया जिहड़ा हुण करतारपुर साहब धीर मलिया को सरूप है ये पंजवें पातशाह ने लिखवाया महाराज ब्यास दरिया पार कर लगे कहते सरूप ब्यास दरिया को अमानत रखते हैं सुनेहा दे दो धीर मल को इतों अपना आके सरूप महाराज का लगेगा ये साखी बहुत ने सुनी पुराने ने बहुत नहीं सुनी लगती तो अजीब जी अज के युग च यह रुमालिया किन्ने रुमाले पांच रुमालिया सुखासन पांच उपर रुमाले सुखासन किया होया उपर कमर कसा पीड़ा साहब ब्यास दरिया के बिच सुशोध कर दिता कहने आपे धीर मल लै जूगा हम महाराज ने कौन बोलिया कि 13 दिन तक सरूप पानी च रहा लभदे रहे लभदे रहे अखीर लभ गया सरूप यह महाराज का दिखाया इसी कि पहले सरूप जो असं ए रोग हो सकते हैं तो यह सरूप भी इन्नी ताकत सरूप मिले दे के गए जो जाके